भाई ये है सूप, सर्दी खांसी की छुट्टी। एकदम देसी खेकड़े का, नदी का खेकड़ा, उसका सूप बनाया है। बहुत ही ज़बरदस्त, मज़ा आएगा। दोस्तों ये बर्ड अभी अंदर केज में पकड़ के रखा है मैंने। सुबह इसका एक्सीडेंट हो गया था एक गाड़ी के साथ, रास्ते पे गिरा हुआ था। इसको उठा के लाया मैं और पिंजरे में रखा था। इसको दाना पानी दिया थोड़ा सा, अभी एक्टिव हो गया है। अभी छोड़ देंगे इसको। गेट खोल दिया, अभी जाएगा। ये उड़ गया, ये गया।